Okay. So today, this newspaper is of course for 13th, right? So today we are gonna just see. It's of course based on Delhi. We do Delhi basis, the Hindu only. Okay, so Bhupendra Patel to be the next Gujarat CM, and we can see how the picture lies. And we see only in the first page. What we do is we never read the whole newspaper. We never go through the whole newspaper. Okay, so what we do is we simply, you know, go and read the headlines. And the first page is very crucial, as I've already said. The first page is really very, very crucial. And then we can just, you know, go and just sick. We can check on like a bird's eye view, we can take and just we can move. Okay. Center 6, now what center is, of course, the central government. 6 report on Gilani's burial. Okay. Jammu and Kashmir news. Nearly 16 lakh students write NEET this year. Perfect. Nice. Chirag warms to party reunion on father's death anniversary. PM Modi. Okay. Kejriwal re-elected for Aam Aadmi Party national convener. Policeman killed in militant attack. Okay. Youth should be aware of social realities and challenges. This is so important. Chief Justice of India. Yeah. Who is the Chief Justice of India, if I ask anyone? Okay. The name is clearly written here, but still. N.V. Ramana. Yeah, exactly. And here we don't need to just go through. So if you have the newspaper, you can just see what important things are. The thing which we are gathered to do, we shall just do. Okay, education plus, like K plus. Right? And here we go. The whole page, this editorial page is super important. So if you can just go through the whole page, it's enough for you if you are here seeking for, you know, reading speed or understanding power if you're seeking for. Okay, let's move. I've already said, but, yet, however, wale portions bahut important hai. Names, cities, data, koi bhi ho, usko hum x, y, z karke padhenge. Comma to comma, cut karenge. Dash to dash, nahi padhenge. Column to column, nahi padhenge. These are the things we have learned in the very first class, how to, you know, do the things. Agar paragraph wise hame kuch bhi diya, if we have paragraph, so first paragraph is super important. We have to read the whole paragraph bahut acche se. And then for the remaining paragraph, we can just go for the first line. And after we do all the things, we can just come up and take a bird's eye view and we will have a clear understanding. Of course, the 90% portion, I, you know, discussed about the 2:8 ratio in the previous class. So I won't be going in that. If you have missed that, it's on our YouTube channel. You can go through. Again, kuch basic cheeze lekar ke agar chalte hain, so reading is super easy for us. Itne sare words hum bahut jaldi samajh bhi jate hain and usko acche se, you know, scrutinize karke pad sakte hain. That is more important for us ki less time pe zyada se zyada knowledge lena. Not the whole passage reading is our motive, right? So let's just start what's written. Let me clear this for you. Okay. Okay. So, a Patel at the helm. The BJP is once again willing to accommodate dominant caste group. I believe you have your own respective vocabulary copy. So, I think you got a new word. So, can anyone tell me what is the meaning of helm? Yeah. Try. It could be anything supportive, a wheel or, you know, anything which is supportive. So, bolte na dukte ko tinke ka sahara. Okay. The BJP is once again willing to accommodate dominant caste groups. Now, after reading the whole title and a bit of the background, title, yes, subtitle, you can tell. We can understand what it is about. It's about political. This is something which is political. So, the author here, the editor here is, you know,
tipping us or telling us that, okay, this is going to be political. And of course, a bit social, because we are talking about caste groups, okay, the dominant caste groups. Okay, so let's see, because BJP shuru se hi was targeted or was known for this thing, right? Because they target the Hinduism, they target, you know, social groups, they target people. Iske wajah se CAA bhi aaya tha, iske wajah se phir kafi sari cheeze NRC se related bhi hui thi. Then they are towards, you have seen if Uttar Pradesh mein kiti sari cheeze ho rahi hain about Allahabad ko change karke Prayagraj karna and everything. So BJP is triggered for this thing, okay? Now let's see what it's written. Affecting, it's not affecting, it's affecting. The fourth change of guard in a state this year, okay, Bharatiya Janata Party replaced Vijay Rupani with Bhupendra Patel as chief minister in Gujarat on Sunday, as you have read in the heading. So heading se related author ka view hai. Now, if you don't know, I'll be a bit civic matter mein main bolungi. How is a state minister or aap jisko bolte ho, chief minister elected, right? जो भी विनिंग पार्टी होती है स्टेट की, राइट, दे डिसाइड, जैसे कि लोकसभा में हम डिसाइड करते हैं कि कौन सी पार्टी जीतेगी. सो देयर वर थाउजेंड्स ऑफ पार्टीज हु अप्लाइड फॉर, यू नो, हंड्रेड्स ऑफ पार्टीज अप्लाइड फॉर द प्रेसिडेंशियल प्राइम मिनिस्टर इलेक्शन, द लोकसभा इलेक्शन, राइट. बट ऑफकोर्स जिसको मेजोरिटी वोट्स मिलते हैं वो जीतता है, और जीतने के बाद उनमें से वो लोग आपस में डिसाइड करते हैं कौन सा कैंडिडेट सूटेबल है फॉर द रिप्रेजेंटेशन. एंड वो इंसान बनता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का हेड, दैट इज द प्राइम मिनिस्टर. उसी तरीके से चीफ मिनिस्टर थिंग में भी वही सेम चीज होती है. ऑफकोर्स बीजेपी वॉज देयर इन गुजरात, ओके, एंड फिर से दिस इज द फोर्थ टाइम बीजेपी डिड समथिंग एंड चीफ मिनिस्टर चेंज हुआ फ्रॉम विजय रूपानी टू भूपेंद्र पटेल, ओके. दो द डिसीजन केम आउट ऑफ द ब्लू, मतलब इट वॉज ऑफकोर्स समथिंग, यू नो, एकदम अलग से, अचानक से. इंट्रीग कॉमा टू कॉमा छोड़ते हैं, यहाँ पे कॉमा टू कॉमा कुछ भी नहीं है, राइट, अभी फिलहाल कॉमा टू कॉमा कुछ नहीं है. दैट लेड टू इट हैड बीन गेनिंग मोमेंटम फॉर अ वाइल, नॉट इम्पॉर्टेंट, ठीक है, वी कैन स्किप दिस, नॉट इम्पॉर्टेंट पार्ट. टू कीप इट ऑल अंडर द रैप्स, द गवर्नमेंट इन गुजरात वेंट सो फार एज अरेस्टिंग दिस एज अरेस्टिंग एंड सेंडिंग टू जेल अ जर्नलिस्ट अंडर सेडिशन चार्जेस फॉर रिपोर्टिंग द चार्ज ऑफ गार्ड वॉज ऑन द कार्ड्स, ठीक है. तो सब चीज को अंडर द शीट बोलते हैं ना, चादर के अंदर से छुपाने के लिए गलत काम को. ऐसा भी हुआ कि एक जर्नलिस्ट पे एलिगेशन लगा करके कि उसने हमारे ऊपर गलत एलिगेशन लगाया, उसको अंदर कर दिया गया, बिहाइंड द बार्स. पटेल और पाटीदार्स हैव बीन द बैकबोन ऑफ द बीजेपी इन गुजरात. ऑफकोर्स यू नो द पटेल भाई गुजरात का गुजुलो, राइट, दे आर द बिग पीपल. They're the good people, business people of the whole space. So these people were the backbone. तो शायद यानी कि यहाँ से हमें क्या हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे फेवर्स की तरफ इशारा किया जा रहा है, राइट. दे आर फोकसिंग अपॉन फेवर्स, दैट हाउ दीज पीपल सपोर्ट द पार्टी एंड हाउ द पार्टी इन रिटर्न, यू नो, गिव्स देम पावर. सो दिस इज नथिंग बट द आइडेंटिकल और द पॉलिटिकल सपोर्ट दे आर टॉकिंग अबाउट. Now you have to predict after you read a line. If you predict things, आपको पता चलेगा कि इसके बाद author क्या बोलना चाहता है, and you can relate to it more accurately. But the elevation of Narendra Modi as chief minister in 2001 unsettled the cozy relations between the community and the party. But Narendra Modi को जब elevate किया गया था उस time पे relations were unstable. In short, okay. So X succeeded Mr. Modi. After he became the Prime Minister, जब वो PM मोदी Prime Minister बन गए, तो X, मैंने बताया ना, नाम को अपने time waste नहीं करने, X, Y, Z करके पढ़ के निकल जाना. But देखो, हमेशा but वाला part important है, ये part important नहीं है, part ये important है. But she did not last in office for long. Actually पटेल मैडम जी जो थी, उन्होंने मिस्टर मोदी को सक्सीड कर लिया था जब मिस्टर मोदी प्राइम मिनिस्टर बने थे, लेकिन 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 ज्यादा दिन ऑफिस में वो चली नहीं. अ पार्शियल इलेक्शन ऑफ पटेल्स टू अकोमोडेट अ वाइडर रेंज ऑफ कास्ट ग्रुप्स इन इट्स टेंट. अब देखो, अभी तक
टाइटल जिसके ऊपर है एक बार भी उसके बारे में बात नहीं हुई, अभी तक सिर्फ एलिगेशन ही लग रहे थे कि अंडर द टेबल ये क्या कर रहे हैं, किस तरीके से। पहले तो बैकग्राउंड सेट हुआ इतने पोर्शन में, राइट, इतने पोर्शन में तो बैकग्राउंड सेट हुआ कि पहले साल में भी ऐसे किए, ये चौथी बार है कि सीएम बदल रहे हैं, ये सब बात। फिर बताया कि कैसे काला करतूत कर रहे हैं, अब बता रहे मेन मुद्दा क्या है। बट के बाद से मेन मुद्दा शुरू हुआ है कि ऐसा है कि अब कास्ट ग्रुप्स के बारे में बात हो रही है, ठीक है। पार्शियल इलेक्शन ऑफ पटेल टू अकोमोडेट अ वाइडर रेंज टू अकोमोडेट अ वाइडर रेंज ऑफ कास्ट ग्रुप इन हिज टेंट वाज द बीजेपी अप्रोच अंडर मिस्टर मोदी एंड अमित शाह एंड देयर नेशनल स्ट्रेटजी मिरर्ड दिस गुजरात एक्सपेरिमेंट। तो क्या बोल रहे हैं कि उतने ही उनके टाइम ज्यादा तो ऑफिस में रहा नहीं, उसके बाद बोल रहे पार्शियल इलेक्शन हुआ पटेल्स का जिसमें ये लोग कास्ट ग्रुप थे, ठीक है, अकोमोडेट, ताकि अकोमोडेट किया जा सके, एक जगह ला सके किस चीज को, कास्ट ग्रुप को। अब टेंट मतलब ऐसा कोई रियल टेंट नहीं, एक मेटाफर है कि अपने अंडर ला सके, और किसने लीड किया इस चीज को, मिस्टर मोदी और अमित शाह ने, राइट। और उनके नेशनल स्ट्रैटेजी पूरे के पूरे गुजरात ने एक्सपीरियंस की, पूरे के पूरे, जैसे कि अगर कोई भी एक अगर स्ट्रैटेजीज बनती है किसी पार्टी के, तो कहीं ना कहीं वो हमें किसी बुरे तरीके से अच्छे तरीके से इम्पैक्ट या इफेक्ट करता जरूर है, राइट। सो दैट इज समथिंग दे आर टॉकिंग अबाउट कि उनके स्ट्रैटेजी, उनके पॉलिटिकल एजेंडाज एंड स्ट्रैटेजीज की वजह से पूरे गुजरात ने उस चीज को एक्सपीरियंस किया। नाउ द पटेल्स इन टर्न रिबेल्ड अगेंस्ट मोदी शाह। देखो इनके रिलेशन इतने अच्छे थे, बट रिलेशन खराब होना शुरू हुए आफ्टर थिंग्स वेंट रॉन्ग एंड अब रिबेलियन हो रहा था। रिबेलियन मतलब वही है, सामने से आप रेसिस्ट करते हो एंड सामने से आके आप बोलते हो कि दिस इज रॉन्ग एंड वी विल फाइट अगेंस्ट इट। मोदी शाह के अगेंस्ट मतलब नरेंद्र मोदी एंड अमित शाह के अगेंस्ट वो लोग, पटेल जो कम्युनिटी है उसने रिबेल किया, ठीक है। सेवरल टाइम्स इन द लास्ट टू डिकेड्स, पिछले 20 सालों में मिस्टर रूपानी वॉज लेस देन इम्प्रेसिव इन एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क और मैनेजमेंट ऑफ द सोशल कोलिएशन। तो मिस्टर रूपानी जो अभी करेंटली मतलब जो अभी अभी बने सीएम, उनके पहले वाले जो थे, ठीक है, फॉर्मर वन, वो मतलब लेस देन इंप्रेसिव, मतलब ढंग का काम नहीं करते थे, ठीक है। उनका एडमिनिस्ट्रेटिव हाथ भी उतना क्लियर नहीं था, मैनेजमेंट भी उतना सही से नहीं कर पाते थे। COVID-19 पैंडमिक एक्सपोज्ड हिज फेलियर्स, और COVID-19 तो और बुरे तरीके से उनका जो भी थोड़ा बहुत भी गुड साइड था वो तो और बर्बाद कर दिया, मतलब he was good for nothing, ऐसा पूरा COVID-19 प्रूव कर दिया। एंड विद द असेंबली इलेक्शंस लूमिंग एकदम सिर पे, ठीक है, द पटेल्स गेटिंग मोर रेस्टिव एंड द आम आदमी पार्टी ट्राइंग टू एमर्ज एज मोर वाइबल ऑपोजिशन देन द रूडलेस कांग्रेस, द बीजेपी हैड टू एक्ट। क्योंकि आपको पता है ना कि किसी भी कंट्री में ऑपोजिशन जानबूझ करके होता है, बिकॉज अगर कोई भी इंसान ऐसे मेजोरिटी में बैठ के रखा है, उससे हाईएस्ट जो लोग है, अगर वो इनके डिसीजन को अपोज नहीं करेंगे तो ये लोग तो पावर में अंधे हो जाएंगे, पावर मिलते ही अंधे हो जाएंगे। सो ऑपोजिशन को होना जरूरी है। एंड इतना प्रेशर बीजेपी के पास था, कौन कौन प्रेशराइज कर रहा था उनको, देखो यहाँ पे हाउ मेनी पीपल वेर प्रेशराइजिंग देम, मेनी पीपल एज यू कैन सी, सी आम आदमी पार्टी, देन वी हैड कांग्रेस। तो बीजेपी को कुछ ना कुछ तो करना ही था, वरना दिक्कत हो जाती, राइट। सो द चीफ मिनिस्टर जो डेजिग्नेशन था उनका, ठीक है, इज अ वेरी, द चीफ मिनिस्टर डेजिग्नेट इज अ फर्स्ट टाइम एमएलए मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हु वाज इलेक्टेड फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूएंसी वेकेटेड, वेकेट का मतलब होता है सीट खाली कर देना, हट जाना, ठीक है, बाय मिस पटेल, राइट, बाय मिस पटेल। द चेंज ऑल्सो अंडरस्कोर्स द हाई कमांड कल्चर दैट इज नाउ एंट्रेंच्ड इन बीजेपी, और इससे हमें क्लियरली दिख रहा है कि ओके बीजेपी इज एक्टिव दिख रहा है, बिकॉज दे रिएक्टेड, बिकॉज दे न्यू इफ दे वोंट रिएक्ट देयर वुड बी कॉन्सिक्वेंसेस, ओके। नाउ द रिजल्ट ऑफ पटेल एट द हेल्म इंडिकेट्स अ रिवर्सल ऑफ द बीजेपी स्ट्रैटेजी। अब जिस स्ट्रैटेजी के बारे में शुरू में बात हो रही थी, जिस स्ट्रैटेजीज के बारे में पिछले 20 साल से ये लोग खुश नहीं थे, जो गुजरात एक्सपीरियंस कर रहा था, राइट, ऑफ बिल्डिंग कोलिएशंस ऑफ डाइवर्स कास्ट, अलग अलग कास्ट के बीच में मतभेद पैदा करना, मे बी, मतलब दिस इज नॉट द रियल थिंग, दिस कुड बी ऑथर्स भी, ओके, ऑफ डाइवर्स कास्ट ग्रुप अंडर अ लीडर फ्रॉम अ मार्जिनल कास्ट, मिस्टर मतलब एक मार्जिनल कास्ट से सामने से लाकर कोलिएट करना, एक संग लेकर के आना सबको, ये स्ट्रैटेजी बीजेपी का, ठीक है।
अब ये क्या आप दिखा रहा है कि इस चीज को ये रिवर्स करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट? बीजेपी वांटेड टू डू कोलिएट अलग अलग कास्ट को एक जगह, एक मार्जिनल कास्ट के इंसान को हायर पोजिशन पे बैठा के. मिस्टर मोदी प्रोजेक्टेड हिमसेल्फ एज अ बैकवर्ड क्लास लीडर, जैसे कि इनका स्ट्रेटेजी ये शुरू से रहा, खुद भी बैकवर्ड क्लास से थे 2014 में, एंड फाइनली यू सॉ कि 2014-15 में क्या हुआ, हु वाज द प्राइम मिनिस्टर, राइट? नाउ एंड सबसीक्वेंट चॉइसेस इन लीडरशिप एट वेरियस लेवल्स लार्जली फॉलोड दिस ट्रेंड. और फिर काफी सारे मूवीज भी बने अगर आपने देखा होगा, एंड इस चीज को काफी अच्छे से लिया भी जाता है कि ओके फाइन, बैकवर्ड क्लास से कोई आकर के अगर खड़ा हो रहा है तो लोगों के प्रॉब्लम्स को समझेगा, बिकॉज दैट पर्सन हैज सीन मोर देन अनफ एंड दैट पर्सन इज केपेबल ऑफ डूइंग थिंग्स, बिकॉज दैट पर्सन डोंट वॉन्ट टू स्टैंड हियर जस्ट बिकॉज ऑफ मनी, बट फॉर अ चेंज, फॉर अ रेवोल्यूशन. देर हैव बीन एक्सपेक्टेशंस सच एज योगी आदित्यनाथन, सॉरी एक्सेप्शन सच एज योगी आदित्यनाथन और राजपूत, हु वाज इलेक्टेड सीएम इन उत्तर प्रदेश, जिनके बारे में भी थोड़ी देर पहले मैं बात करी थी. विद इन द पार्टी एंड द आउटसाइड ऑफ इट, डोमिनेंट केसेस हैव बीन रिसेंटिंग दिस एंड द बीजेपी हैज नाउ बिगेन टू फील द प्रेशर. तो मेनली पहले बीजेपी का मोटिव था कि कोलिएट करेंगे सारे कास्ट को, अलग अलग कास्ट को एक जगह लेकर आएंगे और एक मार्जिनल कास्ट के इंसान को पद पे बिठाया जाएगा ताकि पीपल लव दैट पर्सन एंड पार्टी स्ट्रॉन्ग हो. बट उनका खुद का ये ट्रेंड पीछे चल रहा था जब योगी आदित्यनाथ जो एक राजपूत है, विच इज अ वेरी गुड एंड हाई क्लास वी इंडियंस अज्यूम. तो इसके बाद पीपल आर फीलिंग प्रेशराइज कि भाई अपने एजेंडा से पीछे क्यों हट रहे हो. व्हेन इट हैड टू रिप्लेस ओके वीतरन वॉर हॉर्स बीएस येदियुरा, ओके आई हेट नेम्स, अ मेंबर ऑफ द डोमिनेंट लिंगायत कम्युनिटी एज चीफ मिनिस्टर इन कर्नाटका, द बीजेपी इंश्योर्ड दैट हिज सक्सेसर वाज फ्रॉम द सेम कम्युनिटी. उन्होंने सोचा कि जिस कम्युनिटी से वो थे, द सेम कम्युनिटी से उनके सक्सेसर भी बिलोंग करेंगे, तो लोगों का सिंपथी एम्पथी सब साथ में रहेगा. द ऑनगोइंग स्टैंड ऑफ बिटवीन द पार्टी एंड द जट फार्मर्स इन यूपी and the Haryana is also indicative of the tension between the BJP and the dominant social group, ki jis tarike se unka jo trend tha ki pehle community caste marginal caste coalition of people, wo cheez kahin na kahin piche dheere dheere chhutte hue dikh raha. Okay, so the party's chief minister in Haryana, theek hai, Manohar Lal Khattar is facing the heat, and of course the PM has not to face, unko pressure sunai de sakta hai, but the people, if he's standing there and he has people, right? So these people will feel the heat more than this person. So the person responsible in Haryana, Punjab, those people were facing, just for example, diya Manohar Lal. These communities are bargaining for a bigger share of power in BJP's Hindutva tent. Unka jo rebellion hai, unka jo khud ka ek portion, ek power, ek group hai, usme these people are demanding more power. बिकॉज उनको यही बोल करके ज्वाइन करवाया गया था, उनको यही पता है कि एजेंडा यही है, तो दे एक्सपेक्टिंग दिस. नाउ द बीजेपी इज पार्शियली एक्टिंग अंडर प्रेशर. अब ऑफकोर्स काम तो करना पड़ेगा क्योंकि प्रेशर आ रहा है ऊपर से, वी हैव टू वर्क नाउ. बट इट मे ऑल्सो बी फीलिंग मोर कॉन्फिडेंट ऑफ द सपोर्ट ऑफ द मार्जिनल कम्युनिटीज इन द पुअर सेक्शन टू अकोमोडेट ट्रेडिशनल सपोर्टर्स. की हाँ देखो, एक्चुअली पूरे के पूरे आप एडिटोरियल में अगर देखो तो देयर इज अ कंफ्यूजिंग थिंग अबाउट कि ओके बीजेपी वांटेड टू डू समथिंग, दे ट्राइड टू, बट अगेन बिकॉज ऑफ द प्रेशर दे डिड समथिंग एल्स. दे वांटेड टू एंड दे केम बैक एंड देन अगेन दे डाइवर्टेड फ्रॉम देयर ओन थिंग एंड देन अगेन दे स्टार्टेड डूइंग द सेम थिंग. सो दिस वॉज अ होल थिंग एंड इफ पॉसिबल जस्ट राइट फ्यू वर्ड्स, इफ यू आर सीइंग इट इन वीडियो टाइप इन अपने कमेंट बॉक्स में, एंड इफ यू आर डूइंग इट लाइव जस्ट लेट मी नो टेक्स्ट. अगर टेलीग्राम चैनल में आप नहीं हैं सो जस्ट मेक श्योर कि आप रहो, राइट? 15-20 मिनट्स लगेंगे हर दिन के, बट यू विल लर्न समथिंग. एंड यहाँ पे स्पोर्ट्स के बारे में कुछ दिया है, फोरक्लोजर इफ यू वांट टू यू कैन जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट, एंड आई बिलीव यू हैव द होल थिंग बिकॉज आई हैव शेयर्ड द PDF विद यू गाइस. So just make sure you don't miss this page and make sure you don't miss from 8 to 8:15 or 20 the whole session. It starts from 8:05 probably. So 8:30 tak to any day khatam ho jayega. That was it. Thank you so much and see you tomorrow.